हेलो सर, आपके पास कोई इस टाइप का औजार है? पलटा, चिमटा, फूकनी। अरे भैया, मैंने अपने पति को सुधारना है। मैंने इससे ब्याह तो कर लिया, मैं इसके खर्राटे तक परेशान हो रही हूँ। प्लीज सर, आप भिजवा दो, चिमटा, फूकनी, कुछ भी हो सर, कुछ भी भिजवा दो जो एक भाई के सर में लागते है कि नींद सी खुल है। यो आ गया बेलन। आज बताऊंगी तने मेरी सासू के, तने मैं बताऊंगी मेरी सासू के, तने मेरी जिंदगी बर्बाद कर दी। रुक जा, मारेगी के? और तुम क्या देखो हो, ये जितने खराटे मारने वाले है ना, कहते सुधर जाओ ना, सारा का जुगाड़ काट लिया है मैंने।